चलो दोस्तों खा लीजिए। आज आया है सावन के बाद में पहली बार आया है मेरे घर में खस्सी का मीट आया है और चावल है। देखिए चावल निकल रहा है, इधर बहुत ढेर सारा चावल है। देखिए खस्सी का लेग पीस आ रहा है उधर से, निकाल रही है अभी कढ़ाई में से। फाइनली दोस्तों देखिए आ गया खस्सी का मीट और इधर चावल बगल में। अब जा रहे चाव से खाएंगे, मस्ती से खाएंगे। बिहार में तो दारू बंदे हैं तो दारू भी पी लेते हैं। हल्का दारू है, चुआवट वाला दारू है।